चलो करो चालू। चलो हाँ देखिए भाई सब लोग अभी अपने को ये आग लगी है और अपने को फायर एक्सटिंग्विशर का यूज करना है। देखो तुषार क्या करोगे? सबसे पहले पिन खींचना हाँ, पड़ेगा। निकालो निकालो पिन निकालो। ये देखिए सबसे लॉक पहले पिन रहती है, ये सबसे पिन पहले निकाल उसको अनकपल करेंगे। अनकपल करेंगे। ये हो गया। सबसे पहले ये सुनिश्चित करेंगे कि नोजल ठीक तरीके से है या नहीं है, सही है, इसमें हाँ। कुछ कचरा वचरा तो नहीं अटका है, वेरी इसका गुड जो वेरी गुड वेरी गुड हैंडल है सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, राइट। ये चेक करेंगे। हाँ। क्योंकि एक बार ये CO2 का अपन ने लॉक तोड़ दिया हाँ। तो ये फिर ब्लॉक हो जाएगा। अगर ये इधर ब्लॉक हो रहेगा तो ठीक है, फिर ठीक ये है। वर्क में नहीं आएगा। तो सबसे पहले अपन को पोजीशन में आना पड़ेगा। हाँ जिस तरफ हवा बह रही है उस दिशा में अपने को ये CO2 उड़ाना है। सबसे पहले हैंडल को दबा के रखेंगे, हाँ इसको लॉक करेंगे। हाँ सबसे पहले नोजल को लॉक, हैंडल को लॉक करेंगे। इसके बाद पूरी प्रेशर से इस पे जोर से हाथ से मारेंगे। इसके बाद इसको ऐसे जहाँ आग लगी है इसको ऐसे लेके पूरा खत्म होने तक नोजल पकड़ के रखना है। अगर अपन इसको छोड़ते हैं तो इधर सिलेंडर ब्लॉक हो जाएगा। इस तरीके से जब भी इमरजेंसी में आग ये लगती है 5 kg का सिलेंडर है फायर एक्सटिंग्विशर का। इसका प्रैक्टिकल किया गया, देखिए रिजल्ट 100% मिला है। इसमें डरने की कोई बात नहीं है। इसमें कोई गैस आने से भी अपने को दुर्घटना होती नहीं है, हानिकारक नहीं है। राइट। और बहुत अच्छा डेमो देने के लिए तुषार का